नमस्कार, न्यूज आज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राजकुमारी। उत्तर प्रदेश रेलवे बोर्ड के सदस्य राघवेंद्र सिंह ने डीसीएम के साथ ग्वालियर रेलवे स्टेशन का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने पार्किंग में होने वाली गड़बड़ी पकड़ी और ठेकेदार को फटकार लगाते हुए रेलवे अधिकारियों को उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए आदेशित किया। राघवेंद्र सिंह रेलवे के डीसीएम के साथ स्टेशन पर बने रेस्टोरेंट में भी गए तो उन्होंने देखा कि कई दिन पुराने आटे में फफूंद लग रही है। इसके अलावा उन्होंने प्लेटफॉर्म पर बने स्टॉलों का निरीक्षण भी किया और एक्सपायरी डेट की खाद्य सामग्री जब्त करते हुए दोनों ही मामलों में संबंधित विभाग को कार्रवाई करने के लिए कहा। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए न्यूज आज।